Good morning, student. Welcome you all. So today I am going to discuss with you the rules of modals. So as you all know that we have already done the first part of this particular topic, that is what are modals and what do we mean by the modalities. So in this video we will see the rules of modals. Let's start. So in this video we'll see the modals, verbs, structures and the use. So what are modals? First, one more time we see ki what is modals and the definition of modals. So they are auxiliary verbs that provide additional and specific meaning to the main verb of the sentence. So as you all know that this is one of the kind of the verbs, that is modal verbs or auxiliary verbs bhi aap keh sakte ho. And it provides some specific or additional meaning to the main verb. Main verb ke saath hai, it's always come with the main verb. Okay, it's never come alone. Alright, so how many modals? See, can, could, may, might, must, shall, should, ought to, will and would. Alright, so how do we use modals? So subject, then verb, and between the subject and the verb we always use modals. Alright, see modals kya hota hai ki kabhi bhi aapke modals verb ke saath aate hain, jo aapka main verb hota hai uske saath hi aap modals ka use karenge. Alright, and remember one thing, modals is not followed by the unended modals. Ye dhyan rakhiyega, modals always followed by the main verb, not with the unended modals. See the example, Mary could play the piano. Alright, so Mary kya khel sakti thi? Piano khel sakti thi. To past mein hai, right? Ab again, they do not accept conjugation, they do not need other auxiliary verbs. Other auxiliary verbs means the other, another modal verbs. Suppose instead of could, main yahan pe ek aur means could ke saath, with the could, we add some other modal like Mary could can play the piano. So ab maine yahan pe kya add kar diya could ke saath? Can. So Mary could can play the piano. So what do you understand by this sentence? You all are confused na ki kya sentence kya banega, could or can? Can to present mein bolte hain, could hum past mein bolte hain, right? So kaise adjust kaise karenge? So ab kya ki ab modals jo hai dono mein fighting start ho gayi. They said to each other कि हम एक जगह पर हम एक ही जना रहेगा, हम दोनों साथ नहीं रह सकते, दोनों भाई भाई हैं, ये दोनों साथ नहीं रह सकते. तो क्या सोचा ग्रामेटिकली ठीक करने के लिए, इन दोनों को अलग अलग शिफ्ट कर देते हैं. सो मैरी कुड प्ले द पियानो और मैरी कैन प्ले द पियानो ऐसे सेपरेट कर दिया. सो बोदा सेंटेंस इज करेक्ट, मीन्स यू कैन से मैरी कुड प्ले द पियानो और मैरी कैन प्ले द पियानो. ऑलराइट, नेक्स्ट इज modals verb do not have infinitive or ing forms. अब modals verbs कभी भी infinitives और ing forms नहीं रखते. Okay, so infinitive means modals verbs are followed by an infinitive. कि कब infinitive follow करते हैं? Always without to. कब हो? जिसमें to का use नहीं हो, ये तभी infinitive use करते हैं. Infinitive क्या होता है? That is the base form of the verb without to. ठीक है, इन्फिनेटिव जो होता है जो हमेशा बिना टू के आता है, बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब होती है, लाइक द फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब, वही इन्फिनेटिव है. ऑलराइट, तो जो आपका जो बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब है उसके साथ अगर आप टू का यूज नहीं करेंगे तो मॉडल्स को फॉलो करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा. क्लियर? लाइक शी मस्ट स्टडी, शी मस्ट स्टडी. अब आप लिख रहे हो स्ट्रॉन्ग ऑब्लाइजेशन है यहाँ पे, शी मस्ट स्टडी जब हमने यहाँ पे लिख रहे हैं तो ये क्या है, एक स्ट्रॉन्ग ऑब्लाइजेशन है, उसे पढ़ना होगा. ठीक है, वी शुड हैव गॉन द अदर वे, रिकमेंडेशन है, मतलब हम अदर वे में चले गए, चाहिए, हमें जाना चाहिए. ही कुड प्ले फुटबॉल इन हिज यूथ, एबिलिटी इन द पास्ट, पास्ट की एबिलिटी है, मतलब पास्ट में, मतलब अपनी जवानी के टाइम में वो फुटबॉल खेल सकता था. राइट, सो ये तीन सेंटेंसेज हैं, बट विद दीज थ्री सेंटेंसेज देर आर थ्री मॉडल्स, मस्ट, शुड एंड कुड. बट इफ वी यूज शी मस्ट टू स्टडी, शी वी शुड हैव टू गॉन, वी कुड टू प्ले, अगर ऐसा होता है तो ये सेंटेंसेस क्या हो जाएंगे, रॉन्ग हो जाएंगे. तो रिमेंबर
कि आपको टू का यूज नहीं करना है. अगर बेस फॉर्म के साथ आप विदाउट बेस फॉर्म मीन्स इन्फिनिटिव जो है आपके वो बिना टू के होंगे तो इस क्या है सेंटेंस करेक्ट होगा, तो मॉडल्स यूज होंगे. ऑलराइट, सी मॉडल्स डोंट हैव द इन्फिनिटिव फॉर्म, वी कांट प्लेस टू विद देम इन ऑर्डर टू यूज देम इन अ सेंटेंस. अगर हमें इन्हें सेंटेंस में यूज करना है तो वी कांट पुट टू विद देम. ऑलराइट, वी मस्ट, अब सी द एग्जांपल, द फर्स्ट वन इज वी मस्ट टू गेट देयर बिफोर देम. सो यहां पे वी इज सब्जेक्ट, must is modal, see v is subject, must is modal, all right, to humne add kiya, get is our main verb, all right, there is object and there is object and before them is another object, clear. So kya hai must to get, ab must ke baad aapne yahan pe to get kiya to ye sentence kya hai, ye bhai wrong hai. हमें क्या करना है, वी मस्ट गेट देयर बिफोर टाइम, तो ये सेंटेंस क्या होगा, करेक्ट होगा. इज दैट क्लियर. नेक्स्ट इज मॉडल्स डोंट चेंज अकॉर्डिंग टू द नंबर ऑफ पर्सन ऑफ द सब्जेक्ट. सो हियर मॉडल्स आर सेम फॉर ऑल द प्रोनाउंस, जितने भी आपके प्रोनाउंस हैं उसके लिए हमेशा मॉडल्स क्या रहता है, सेम रहता है. ऑलराइट, देखो क्या होता है, हमारे जो प्रोनाउंस होते हैं उसमें पर्सन होता है, फर्स्ट पर्सन, सेकेंड पर्सन एंड थर्ड पर्सन. ऑलराइट, फर्स्ट पर्सन आपको पता है स्पीकर, सेकंड पर्सन जो सुन रहा है, थर्ड पर्सन जिसके बारे में हम बात करें. अब थर्ड पर्सन कोई भी हो सकता है, राइट. अब देखो थर्ड पर्सन का कोई नेम होता है, अगर सपोज थर्ड पर्सन का नेम नहीं है, सो अब नेम क्या है यहाँ पे, नेम है नाउन. ऑलराइट, अगर नाउन गिवन नहीं है सो इंस्टेड ऑफ नाउन व्हाट वी कैन यूज, वी कैन ऑलवेज यूज प्रोनाउन इंस्टेड ऑफ नाउन. ऑलराइट, सो अब हमने जब नाउन जो है वो गिवन नहीं है, इट मींस नेम गिवन नहीं है, तो ही शी इट हम यूज करते हैं, ही हम मेल के साथ यूज करते हैं, शी फीमेल के साथ, एंड इट यूज करते हैं जिसके हमें पता नहीं. सपोज रेन है, रेन हमें पता नहीं ना मेल फीमेल क्या है, ये मतलब इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स है, तो इसके साथ हम इट का यूज करेंगे और एनिमल्स के साथ भी हम इट का यूज करते हैं. क्लियर, सो ये ध्यान रखना प्रोनाउन के साथ कभी भी नंबर प्लेस पर्सन चेंज नहीं होते हैं. जैसे आई कैन प्ले, He can play, I के साथ भी हमने can का use किया, he के साथ भी हमने can का use किया, we can play and they can play. Alright? Use the modal verb as it is. Don't change its forms and turn it into the present, future or past form. Don't add anything to it. You can't add s, ed or ied. So usually क्या होता था कि जब हम टेंस करते थे, ठीक है, तो टेंस करते टाइम हम क्या करते थे, वर्ब की जो हमारी मेन फॉर्म ऑफ द वर्ब है उसके साथ हम एस का यूज करते थे, ईडी लगा देते थे या आईएनजी लगा देते थे. बट विद द मोडाल, मोडाल भी वर्ब का काइंड है, बट मोडाल के साथ हम एस, ईडी और आईएनजी का यूज नहीं करेंगे. जैसे सपोज हम एक मोडाल लेते हैं, हमने एक मोडाल लिया, सॉरी एक वर्ब ले लिया, ठीक है. अब जैसे हमने गो लिया, अब गो के साथ हम गोज भी करते हैं, ठीक है, गोइंग भी करते हैं, यानी एस भी ऐड कर लेते हैं, ईएस और हम आईएनजी भी ऐड कर लेते हैं, राइट. बट मोडाल के साथ हम ऐसा कुछ भी ऐड नहीं करते हैं, मोडाल एज इट इज आता है. क्लियर, अब देखो जैसे जॉन कैन स्विम, सो जॉन कैन स्विम, अब जॉन सिंग नेम है, सिंगुलर है, राइट. बट अब हम कैन के साथ कैंस तो यूज नहीं कर सकते ना, हम तो जॉन कैन स्विम ही रखेंगे. अब देखो नॉट करेक्ट वो सेंटेंस क्या है, अगर हम इसमें एस और ई एस लगाते, जॉन कैन स्विम, ही माइट गो टू स्लीप, शी विल्स गो टू स्पेन नेक्स्ट मंथ, तो दीज आर द रॉन्ग एग्जाम्पल्स. तो वी शुड नॉट चेंज द मोडल्स वर्ब, लीव इट एज इट इज. रिमेंबर वन थिंग, मोडल्स को हम एज इट इज रखते हैं, नो नीड टू चेंज मोडल वर्ब्स. क्लियर, वेदर योर सब्जेक्ट सिंगुलर प्लूरल कोई सा भी पर्सन. नेक्स्ट इज यूज द बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब आफ्टर अ मॉडल. अब आफ्टर अ मॉडल आप क्या यूज करोगे, बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब का यूज करोगे. बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब क्या, डोंट यूज टू और द फुल इंफिनिटिव वर्ड टू. ये आप ऑलरेडी अभी पहले जस्ट अभी थोड़े पहले आपको बताया है कि टू का आप यूज नहीं करोगे बेस फॉर्म के साथ. जैसे Clara might join them. आप Clara might to join them नहीं करोगे. You must to finish your dinner
टू नहीं लगाओगे. यू मस्ट फिनिश योर डिनर. यू शुड नॉट टू स्मोक. यू शुडेंट स्मोक. टू का हम यूज नहीं करेंगे. दैट क्लियर. नेक्स्ट है, अब कुछ कॉमन एरर्स हैं. जैसे दिस इज क्वाइट अ कॉमन एरर, सो बी केयरफुल अबाउट द टू देयर. मेक श्योर नॉट यूज द फुल इन्फिनिटिव वर्ड टू जॉइन आफ्टर द वर्ड माइट विल शुड मे और कैन. क्लियर. जस्ट यूज द बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब विच इज जॉइन. टू जॉइन नहीं है, जॉइन का यूज करेंगे एनी ऑफ दीज करेक्ट सेंटेंसेस. ऑलराइट, सो क्लेरा जॉइन अस, क्लेरा माइट जॉइन अस, क्लेरा मस्ट जॉइन अस. सो ये सारे करेक्ट वर्ड है. क्लेरा कुड जॉइन टू अस, क्लेरा माइट जॉइन टू अस, क्लेरा मस्ट जॉइन टू अस, या मस्ट टू जॉइन, माइट टू जॉइन, कुड टू जॉइन. दीज ऑल आर इनकरेक्ट सेंटेंसेस. ठीक है. इफ यू नीड टू यूज मोडाल्स इन द नेगेटिव फॉर्म देन यूज ओनली नॉट आफ्टर द मोडाल्स वर्ब. अगर देखो आपको क्या करना है, मोडाल्स को नेगेटिव वर्ब में यूज करना है तो देन यूज ओनली नॉट आफ्टर द मोडाल वर्ब. मोडाल वर्ब के बाद ही आप नॉट का यूज करोगे. जैसे ये तो बहुत बेसिक सी चीज़ है, जब हम कोई भी वर्ब होता है वर्ब के बाद ही हम नॉट का यूज करेंगे. तो सेम मोडाल्स में भी यूज करना है. बट क्या चीज़ें हमें याद रखनी है, डोंट ऐड एनी एक्स्ट्रा वर्ड्स एनी मोर. कोई भी एक्स्ट्रा वर्ड आपको यहाँ पे ऐड नहीं करना. सो डोंट यूज वर्ड्स लाइक इजंट इट, डजंट, डोंट, वोंट, वाजंट, आरंट. देखो नॉट के लिए हम सिर्फ नॉट का यूज करेंगे, विल नॉट, कैन नॉट, मे नॉट, राइट. बट इसके साथ हम एक्स्ट्रा कुछ ऐड नहीं करेंगे, लाइक इज नॉट, डजंट, ये सारी चीजें हम यूज नहीं करेंगे. सो सी द एग्जाम्पल्स. यू शुड नॉट ड्रिंक टू मच. क्लियर, ये करेक्ट है. यू शुड नॉट ड्रिंक, तो जो हमारा शुड है, सी शुड इज मोडाल और मोडाल के जस्ट बाद हमने नॉट पुट कर दिया. बट अगर हम देखेंगे नेक्स्ट को, नॉट करेक्ट, यू डोंट शुड ड्रिंक टू मच. तो ये जो डोंट है ये रॉन्ग है यहाँ पे. डोंट का हम यहाँ पे यूज नहीं करेंगे. आई डोंट कैन स्विम, आई कांट स्विम, या आई कैन नॉट स्विम होगा. आई डोंट कैन स्विम ये रॉन्ग एग्जाम्पल है. क्लियर. सो रिमेंबर दो दैट देयर इज वन एक्सेप्शन ऑल्सो. अब एक एक्सेप्शन ऑल्सो यहाँ पे है. अब वो एक्सेप्शन क्या है, इट्स विद द मोडाल वर्ब हैव टू. अब हैव टू के साथ यहाँ पे एक एक्सेप्शन है. इट इज इफ यू यूज दिस इन द नेगेटिव फॉर्म यू नीड टू से यू डू नॉट हैव टू गो देयर. अब तो क्या था, एक एक्सेप्शन था सारे मोडाल्स के साथ. क्या था, सब मोडाल्स वर्ब ने कहा कि हम को जब भी हम नॉट का यूज करेंगे तो नॉट ऑलवेज पुट आफ्टर अस, मतलब हमारे बाद ही क्या यूज करो, नॉट का यूज करो. बट यहाँ पे एक एक्सेप्शन है कि हैव टू कह रहा है कि भाई मैं तो क्या करूँगा, मेरे पहले ही नॉट का यूज लगाओ, मेरे बाद में नॉट को नहीं दूंगा. क्लियर. अब हियर यू पुट नॉट इन द मिडिल ऑफ हैव टू, बट विद द अदर मॉडल्स यू ओनली से यू कुड नॉट, यू माइट नॉट, यू ऑट नॉट, यू शैल नॉट, एंड सो ऑन. ये सभी हम कहते हैं. अब मिडिल में कैसे लगाएं हम इसको, राइट. ये तो पॉसिबल नहीं, क्योंकि हम हमेशा मोडाल्स के आफ्टर ही नॉट को पुट करते हैं. बट हैव टू कह रहा है यहाँ पे कि नहीं, मैं तो मोडाल को अपने बाद में नहीं लूंगा, अपने नॉट को अपने बाद में नहीं लूंगा, नॉट को अपने पहले लूंगा. सो इन दैट कंडीशन क्या करते हैं, लेट्स सी. यू कैन सी दैट नॉट ऑलवेज कम्स आफ्टर द मोडाल वर्ब, हमेशा मोडाल वर्ब के बाद आता है. बट हैव टू की कंडीशन में नहीं आता, ये एक्सेप्शन है. जैसे सपोज मैंने एक सेंटेंस आपको बताया, दे हैव टू ब्रिंग द ग्रोसरीज टूडे. ठीक है, ये सिंपल सेंटेंस है, दे हैव टू ब्रिंग द ग्रोसरीज टूडे. अब इसे नेगेटिव में करेंगे तो हम क्या करेंगे, दे नॉट हैव नहीं करेंगे. हम इसमें क्या करेंगे, जो अदर जो हेल्पिंग वर्ब है उसका यूज करेंगे. तो दे के साथ हम क्या यूज करते हैं, डू. तो दे डू नॉट हैव टू ब्रिंग द ग्रोसरीज टूडे. ऑलराइट, एग्जाम्पल्स देख लेते हैं. अदर एग्जाम्पल्स लाइक हैव टू इन द नेगेटिव फॉर्म, दे डोंट, डू नॉट हैव टू ब्रिंग ऑल दोज थिंग्स. I don't have to see it to believe it. See, देखो don't, I के साथ do लगता है इसलिए यूज हुआ है. We do not have to bring umbrellas. Clear? So another thing to remember is when you use not with can. अब देखो, अब जब सारी चीज़ों के साथ हम not का use कर रहे हैं, अब हम एक और exception है. जैसे not, not का use जब हम can के साथ करते हैं तो क्या होता है, to express a negative statement. You always put them together. They actually became one word. देखो क्या होता है, can और नॉट वो सेपरेट नहीं रहते, वो हमेशा साथ में रहते हैं. आप देख रहे हो यहाँ पे एक वर्ड, ये कैन नॉट. ठीक है, कैन नॉट को सेपरेट नहीं किया, स्पेस नहीं है. एंड नॉट कैन नॉट, ये रॉन्ग है. क्लियर.
So this is the only time you join a modal verb with not into one. मतलब ये सिर्फ कैन नॉट पे आप दोनों को साथ join करोगे, नहीं separate नहीं करोगे. But with the other modals, not is always a separate word. ये ध्यान रखना. Other modals के साथ बिल्कुल separate है not. See the example. She cannot come to the wedding. Okay. She cannot come to the wedding. See, cannot join है. Use modals with not this way is wrong. She may not. अगर आप नहीं कर दोगे may not, will not, दोनों को join कर दोगे तो ये wrong हो जाएगा. Clear? So she may not come to the wedding. She will not come to. So another other than cannot, the other model should not be joined with not as into one word. तो other modals के साथ हम not को join नहीं करेंगे. तो correct क्या होगा? She may then space then not come to the wedding. All right. So with this we come to the end of the rules of modals. I hope you all have must understood. So thank you for watching. Stay home, stay safe.